तो स्वागत है आप सभी का ब्लाइंड टेक स्टार इस यूट्यूब चैनल पर। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर दीजिए और कीजिए हमारे वीडियोस को लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए कि आपको हमारे वीडियोस कैसे लगते हैं। और अबाउट पेज से आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप अथवा व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम चैनल, इन सब प्लेटफॉर्म पे जुड़ सकते हैं। तो चलिए गाइस, आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Gemini, Google, Instagram, Indian meme soundboard. आज का वीडियो एक एप्लीकेशन के ऊपर है जिसका नाम सुन लीजिए वापस, Indian meme soundboard. इंडियन मीम साउंड बोर्ड। Indian meme soundboard. ओके, Indian meme soundboard. Window. The app needs search. Indian meme sound search. Favorites. यहाँ पे आप सर्च कर सकते हैं, फेवरेट का ऑप्शन है। More options. फेवरेट में ऐड करके रखते हैं ना, वो वहाँ पे दिखेंगे। यहाँ पे मोर ऑप्शन दिखेंगे। शेयर, Contact us. कॉन्टेक्ट अस, Privacy policy. प्राइवेसी पॉलिसी, Rating. रेटिंग, About us. अबाउट अस, More apps. मोर एप्स, बस। More ओके, apps. Indian ही है। meme soundboard. तो चलिए, Pause. Up to such bowl. Pause. Up to. एक जल्दी बोल. अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। सो भाई अब क्या बोलूँ मैं, ये वीडियो एक hat close. मैं Asterisk. देखो, एक sale. अभी मजा ये ना बिदू. मज़ा तो बहुत आने वाला है क्योंकि देखिए अभी मैं साउंड इफेक्ट सुनाता हूँ एक। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। ये वाला साउंड इफेक्ट Up to. अब More of pause. मैं मेरे पसंदीदा एक sale. साउंड इफेक्ट को अभी मजा ये ना बिदू. होल्ड करता हूँ, टैप एंड होल्ड करता हूँ। ठीक है, क्या क्या ऑप्शन आते हैं वो आपको बताता हूँ। देखो, Save as. Share. शेयर, Save as. सेव एज, Add favorite. ऐड टू फेवरेट, Save. Add favorite. Save as. ऐड Share. फेवरेट। शेयर पे क्लिक Indian करके meme देखते हैं। soundboard. Indian meme soundboard on top. Share on board. Sharing one file. Krishna. Nikita. चलो Prabhu, शेयर WhatsApp. मैं अपने आप Sharing पे ही one file. करूँगा, Krishna. फिर आपको Nikita, बताऊँगा Panki Wat. कि Rahul Jagat. Best. Quick share. WhatsApp. किस फॉर्मेट में ये आ रहा है, MP3 आ रहा है या किस फॉर्मेट में आ रहा है। ठीक है, Frequent. मेरा चैट कहाँ Send. गया। Found. Search. Frequently. Satyam Verma. Sachingi. Recent chat. Gopal Puro. Recent. Selected. मेरा ही है ना भाई? You. Message yourself. हाँ मेरा Back. ही है। Send. सो WhatsApp. चलो, Sharing fail. Emoji. बाय। HTTPS. Emoji. Thursday. क्या यार, किसी कारण से शेयरिंग फेल हो गया है यार यहाँ पे मेरा। Chats. मेरे यहाँ पे नेटवर्क का थोड़ा सा प्रॉब्लम है गाइज, Ask me तो Type 1. बाहर जाके देखता हूँ। Indian meme soundboard. अलग सा देखते हैं motivation. बाहर चलता है क्या। अरमान से डरो. बैकचोदी मैट कर ला. एलिन. अरे ये मुझे चक्कर. आके ना क्या चाहते हो. अम्मा पेन. आके ना. अरे कहना क्या चाहते हो, वो वाला साउंड इफेक्ट सिलेक्ट किया है मैंने, Save as. इसको शेयर करते हैं। Share. अब नेटवर्क वाले एरिया में आया हूँ मैं थोड़ा सा। Monkey What's. राहुल. बेस्ट फ्रेंड. क्विक शेयर. WhatsApp. चलिए गाइज, Found new. Found. अपने व्हाट्सएप चैट पे भाई कहाँ गया यार। Unlabeled. Sachingi. Unlabeled. Recent chat. Gopal Purohit. Selected. Recent. Selected. Gopal Purohit. You. Back. Send. WhatsApp. Sharing failed. Please try again. WhatsApp. Message. भाई क्या प्रॉब्लम है ये, HTTP. Chats. WhatsApp. व्हाट्सएप का कुछ प्रॉब्लम है या तो, या ये एप्लीकेशन का कुछ अरे प्रॉब्लम है। आके ना क्या चाहते हो. किसी और एप्लीकेशन पे, टेलीग्राम पे शेयर करके देखता हूँ। Share. Krishna group. Nikit. Panki. Rahul. Best friend. Quick share. WhatsApp. Telegram. Select chat. Go back. Search. Save messages. Only one new. Save messages. Sent the 18th of December at 11:22. Search. चलो, Check. सेव Search. मैसेजेस Go पे back. क्लिक किया है One मैंने। recipient. Share in one. Unsupported attachment. Save messages. Record. चलो गाइज, मुझे लगता है सेव करके ही इसको शेयर कर सकते हैं शायद, अम्मा तो पेन. आके ना क्या चाहते. बताते हैं आपको, सेव करके बताते हैं फिर। Save as. Add favorite. ऐड फेवरेट, Save as. सेव। Function requires settings permission. Indian meme soundboard. Indian memes. अरे मुझे चक्कर आने लगे हैं. आके ना क्या चाहते. ओके Add fav. गाइज, Indian meme मैंने soundboard. इसको गलती से सेटिंग्स Indian की meme. परमिशन नहीं दी है। Okay. The app needs access. Okay. एक Indian meme सेकेंड soundboard. Indian meme sound off. Allow modify. देते हैं, This permission. Navigate app. Modify. Indian meme दिया soundboard. परमिशन।
सर्च फेवरेट अब देखते हैं। पॉज अब टू एब जल्दी बोल एब हैक बॉस एब सेल अभी मजा अलग सा मोटिव अम्मा पेन आके ना क्या चाहते हो वापस वही अरे कहना क्या चाहते हो वाला फाइल सिलेक्ट किया, सेव एज सेव एज पे क्लिक किया। नोटिफिकेशन रिंगटोन नोट अलार्म सेव एज रिंगटोन ओहो, इंडियन मीम यहाँ पे आप इसको नोटिफिकेशन ट्यून अरे मुझे चक्कर या आके ना क्या रिंगटोन वगैरह लगा सकते सेव हो, एज एड फेवरेट लेकिन हमें Save, नहीं share. लगाना है। तो क्या पता शेयरिंग का प्रॉब्लम उसी वजह से आ रहा हो कि स्टोरेज परमिशन नहीं दिया था। व्हाट्सएप तो वापस करके देखते हैं व्हाट्सएप पे, फिर टेलीग्राम पे करेंगे। frequent satyam unlip sachni unlip recent chat gopalpur selected once back send sharing fail please try नहीं गाइज, chats वो प्रॉब्लम पहले से ही इस ऐप में है। अरे मुझे आके ना क्या पॉपअप विंडो ऐड फेवरेट मतलब आप साउंड इफेक्ट का मजा यार इसी ऐप में ले सकते हो। अरे आके ना इंडियन मीम सर्च फेवरेट्स फेवरेट्स में बताते हैं आपको मैंने क्या क्या रखा है। हाइड फेवरेट्स मोर ऑप्शंस पॉज मोर ऑप्शंस यहाँ पे भी मोर ऑप्शन है, कॉन्टैक्ट अस प्रिवेसी यहाँ पॉलिसी पे रेटिंग अबाउट अस मोर ऐप्स अब सेम ऑप्शंस है यहाँ पे, मोर ऑप्शन में यहाँ पे भी। एप सेल आके ना क्या चाहते हो इंडियन मीम साउंड बोर्ड कहना यही चाहते हैं कि यार ये ऐप अब टू सच एप में इफेक्ट तो अच्छे हैं, आके अरे मुझे लेकिन गाइस जुगाड़ से आप इन्हें लगा सकते हो। भगवान से ठीक है, बिल्कुल रिस्क नहीं लेने का बिल्कुल रिस्क नहीं लेने का। बात तो सही है, बिल्कुल रिस्क नहीं लेने का है, तो इसलिए ही बंटी तेरा साबुन स्लो है क्या जुगाड़ लगाकर चल बोस करना चाहिए जो भी है। ये मतलब ये जो है वो कंट्रोल उदय कंट्रोल जुगाड़ करके ही करना है देश संकट इसका यूज। दिल से बुरा लगता है इसको हम ऐसे नहीं कर सकते डायरेक्टली, फाट तो ये बात है गाइस। बेटा मस्ती नाई हाँ मालूम है तेरे बाप को मैथ सिखा हैकर भाई हैकर हे प्रभु हे राम आईएएस यस बनो हे प्रभु हे राम आईए इल्यूमिनाटी होम तो गाइस ये सारे फीचर्स है इस ऐप में जो मैंने बताया। ऑन स्क्रीन आप लोगों को वीडियो कैसा लगा ये कमेंट करके ज़रूर बताएं, क्योंकि साउंड इफ़ेक्ट पर मुझे लगता है कि ये पहला वीडियो होगा जिसमें ऐसे फ़नी मीम्स वगैरह के साउंड इफ़ेक्ट वाला एप्लीकेशन का वीडियो लाया है मैंने। ऐसा मुझे लगता है यूट्यूब पे ब्लाइंड फील्ड में पहला वीडियो होगा। तो भाई दबा के व्यूज़ आने चाहिए यार, दबा के शेयर करो। मैं आपको कह रहा हूँ कि मतलब हमें लाइव करना है, आप सबसे बातें करनी है, तो जल्दी से आप अपने फ्रेंड्स फैमिली को शेयर करें ताकि 40 या 50 प्लस सब्सक्राइबर्स हो जाएं। ज़्यादा मैं नहीं कहूँगा, 50 प्लस सब्सक्राइबर भी आप करवा दोगे तो 50 प्लस से लाइव ओपन हो जाएगा, फिर हम आप सबसे बात कर पाएंगे। तो यही बात है। मैं गोपाल पुरोहित मिलता हूँ आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। अरे भाई मेरे कंटाले से स्क्रीन भी लॉक हो गई यार। ऑन ऑफ ऑन स्क्रीन बातें